क्या आप जानते हैं मरने से पहले एल्बर्ट आइंस्टाइन के आखिरी वर्ड्स क्या थे? जिस रात एल्बर्ट आइंस्टाइन की डेथ हुई, उन्होंने नर्स से कुछ कहा और सो गए। अगले दिन जब नर्स उन्हें दवा देने उनका कमरे में आई तो ही वॉज फाउंड डेड। एल्बर्ट आइंस्टाइन की 76 साल की एज में नींद में ही डेथ हो गई। उनकी डेथ की खबर जंगल की आग की तरह फैल गई। हर कोई जानना चाहता था कि उनके आखिरी वर्ड्स क्या थे। जब नर्स से पूछा गया तो उसने बताया कि आइंस्टाइन ने सोने से पहले जर्मन लैंग्वेज में कुछ कहा था। न केवल वह जर्मन नहीं जानती थी, बल्कि वह यह भी याद नहीं कर पा रही थी कि उन्होंने क्या कहा था। इसलिए एल्बर्ट आइंस्टाइन के लास्ट वर्ड्स हमेशा एक मिस्ट्री बने रहेंगे।